दोस्तों, हार्दिक पांड्या जब बल्लेबाजी के लिए आते हैं तो स्टेडियम से पूरे वानखेड़े के स्टेडियम से आवाज आती है बू। जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे वो कदम अपने अंदर रखते जाते हैं स्टेडियम के अंदर, वैसे वैसे आवाजें जो है दोस्तों और तेज होती जाती हैं। और चारों तरफ से जो है बच्चा बच्चा हार्दिक पांड्या को बू बू दोस्तों ये कहकर बुलाता है। और जब विराट कोहली दोस्तों ऐसा होते देखते हैं हार्दिक पांड्या के साथ, तो विराट कोहली अपनी जो है उनकी जो रिस्पेक्ट है दोस्तों, विराट कोहली उसका वो करते हैं। और विराट कोहली पूरे स्टेडियम को इशारा कर कर दोस्तों शांत कराते नजर आते हैं। और स्टेडियम से कहते हैं कि दोस्तों ये भी हमारा एक इंडिया का प्लेयर है, आप ऐसा नहीं करें। आप थोड़ी जो हार्दिक पांड्या से गलती हुई है उसके लिए हार्दिक पांड्या को जो है सजा मिल चुकी है। पिछले मुकाबलों में बहुत ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा है और अब आप चुप हो जाइए। विराट कोहली दोस्तों बेंगलोर के हैं और यहाँ पर जो क्राउड था वो सारा मुंबई इंडियंस का था दोस्तों। लेकिन उसके बाद भी विराट कोहली पूरे मुंबई इंडियंस को क्राउड को अपने हाथों के इशारों से उन्हें चुप करा देते हैं, जिसके बाद जो है क्राउड है वो हार्दिक पांड्या को बू नहीं करता। दोस्तों ये विराट कोहली की महानता है, विराट कोहली की रिस्पेक्ट है। जो कहीं का भी क्राउड हो पूरी दुनिया का, वो दोस्तों विराट कोहली की बात मानता है। वहीं बात करें हार्दिक पांड्या की, दोस्तों हार्दिक पांड्या ने अपने जो पास्ट है, जो पिछले मुकाबले आए हैं या पिछला उनका साल गया है, हार्दिक पांड्या ने दोस्तों कुछ ना कुछ तो ऐसे काम जरूर किए हैं जिसकी वजह से वो जहां भी जाते हैं उन्हें अपने घर में भी नहीं छोड़ा जा रहा। उन्हें अपने घर में भी जब वो बैटिंग के लिए आते हैं, टॉस के लिए आते हैं, उन्हें बू या हार्दिक या छपरी या रोहित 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 के नारे उनके सामने लगाए जाते हैं। दोस्तों हार्दिक पांड्या ने सचमुच दोस्तों गलत किया है रोहित शर्मा के साथ, जिसकी सजा उन्हें मिल रही है। लेकिन वहीं बात करें दोस्तों, जब विराट कोहली की बात आती है तो विराट कोहली हार्दिक पांड्या के लिए दोस्तों क्राउड से कहते नजर आते हैं कि भाई आप चुप हो जाइए, बहुत हो गया। आपने बहुत जैसे हार्दिक पांड्या को ट्रोल कर लिया, लेकिन अब नहीं, अब बहुत हो गया दोस्तों। इस तरीके से विराट कोहली जो है शांत कराते नजर आते हैं, जिसके बाद हार्दिक पांड्या मैच खत्म होने के बाद दोस्तों विराट कोहली को गले लगा लेते हैं, जिसे नजारे को देखकर दोस्तों हर कोई विराट कोहली की जो है सराहना करता नजर आता है। दोस्तों विराट कोहली का जो ये अंदाज है, ये हमें पहले भी देखने को मिला था जब स्टीव स्मिथ को जब चीटर चीटर कहकर बुलाया जा रहा था इंग्लैंड के अंदर। उस समय भी विराट कोहली क्राउड को चुप कराते नजर आते हैं और बैटिंग करते समय विराट कोहली क्राउड को शांत करवाते हैं कि भाई चुप हो जाइए, उसकी सजा उन्हें मिल गई है, अब आप चीटर चीटर ना कहें। इसी तरीके से आज विराट कोहली जब हार्दिक पांड्या को बू बू किया जा रहा था पूरे स्टेडियम के अंदर, उस समय हार्दिक विराट कोहली हार्दिक पांड्या के लिए क्राउड को शांत करवाते नजर आते हैं और इशारा करते हैं कि भाई आप शांत हो जाइए, ऐसा ना करें। ये भी यहीं का प्लेयर है, ये भी हमारे इंडिया का है, ये भी हमारे देश के लिए खेलता है और आप ऐसा इसके साथ बिहेवियर ना करें। बहुत हो गया, आपने एक मैच में कर लिया, दो मैच में कर लिया, तीन मैच में कर लिया, इनफ, अब आओ और आगे नहीं। और विराट कोहली के दोस्तों ऐसा कहने पर पूरा मुंबई का वानखेड़े का जो क्राउड है वो हार्दिक पांड्या को ट्रोल करना बंद कर देता है। दोस्तों ये है विराट कोहली की ताकत, ये है विराट कोहली की पावर। और ये यूं कह सकते हैं दोस्तों, ये है विराट कोहली की इज्जत जो उन्होंने पिछले 20 साल के अपने करियर में कमाई है। दोस्तों आपको विराट कोहली का ये अंदाज कैसा लगा कि उन्होंने हार्दिक पांड्या के लिए पूरे वानखेड़े स्टेडियम को चुप करा दिया, उन्होंने पूरे ट्रोलर्स को दोस्तों शांत करवा दिया? कमेंट कर हमें जरूर बताएं।